ویلکم ٹو دا تھرڈ اوپینین خواتین و حضرات. آج کے اس شو میں میں ایک بہت ہی مشکل قسم کے ٹاپک پہ گفتگو کرنے جا رہا ہوں. ابھی ایک دوست سے میری اسٹوڈیو میں بات ہو رہی تھی تو میں ان سے یہی عرض کر رہا تھا کہ یہ ایک ایسا ٹاپک ہے جو کہ آج انڈیا میں جو سٹیزن شپ کے حوالے سے پورے بر صغیر میں انڈیا میں کیا بر صغیر میں بنگلہ دیش میں برما میں اور پاکستان میں ایک ہاٹ ٹاپک ہے. تو اس پہ بات کرنا جو ہے یہ ایک بڑا رسکی قسم کا کام ہے, چونکہ اس پہ اگر ہم بات کرتے ہیں جو کہ انڈیا کے حق میں ہے یا بی جے پی کے حق میں ہے تو اس سے ہمارے بہت سارے مسلمان جو ہیں وہ ناراض ہوتے ہیں, اور اگر ہم بات کرتے ہیں مسلمان کے حق میں تو خطرہ ہے کہ بہت سارے ہندو جو ہے وہ ہم سے ناراض ہو سکتے ہیں. تو میں نے اس پہ بڑا سوچا تو میں نے کہا کہ اب بر صغیر پہ یہ وقت بھی آ گیا ہے کہ جہاں پہ ہم جو ہے وہ خود ہی اپنے بنائے ہوئے خوف, اپنے بنائے ہوئے اندیشے اور اپنی بنائی ہوئی لیمیٹیشنز کے اندر خود ہی اپنا جو فریڈم آف ایکسپریشن ہے اور فریڈم آف تھاٹ ہے اس کو اب روکنا شروع ہو گئے ہیں. تو اس لیے ہم لوگوں کو اس خوف میں یا اس خوش فہمی میں مبتلا ہوئے بغیر کہ ہمیں کوئی گالی دے گا یا ہمیں کوئی اپریشیٹ کرے گا, میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں کھلے دل کے ساتھ اور پورے اپنے با ضمیر کی پوری جو گہرائی کے ساتھ ہے اپنی بات کرنی چاہیے. جہاں تک اختلاف رائے کا تعلق ہے تو ہر پولیٹیکل ایشو جو ہے تاریخ میں آج تک کوئی بڑا پولیٹیکل ایشو جس سے کوئی ڈفرینس بنتا ہے یا کوئی بڑا قانون جس سے لوگوں کی زندگی بدلتی ہے وہ کبھی بھی ان ڈسپیوٹیڈ یا غیر متنازع نہیں ہوتا. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ خواہ وہ قانون بنانے والوں کے کتنے نیک مقاصد ہوں یا ان کی نیت کتنی کھوٹی ہو, لیکن اس کا جو الٹیمیٹ پروڈکٹ ہوتا ہے اس کی وجہ سے کچھ لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے اور کچھ لوگوں کو نقصان ہوتا ہے. اب جن لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے ڈیفینیٹلی وہ اس کے حق میں باتیں کرتے ہیں, باہر نکلتے ہیں. جن کو نقصان ہوتا ہے وہ اس کے خلاف احتجاج کرتے ہیں یا اس کے خلاف دلائل دیتے ہیں. تو اس لیے یہ بات ہم لوگوں کو سمجھنی چاہیے. ایک جو ہے ڈیبیٹ کا ماحول پیدا کرنے کے لیے انڈین سب کانٹیننٹ کے اندر, تاکہ یہ لوگ اس چیز کو ایک کھلے دل سے دیکھیں کہ کوئی آدمی جو کچھ کہہ رہا ہے اس کی دلیل کیا ہے, اس کے پاس فیکٹس اور فگرز کیا ہیں, اس کے پیچھے جو ہے وہ حقائق کتنے ہیں, اور وہ اپنے ذاتی خیالات کا جو ہے وہ کتنا ایک اظہار کر رہا ہے یا اپنی ذاتی خواہشات کو تجزیہ بنا کے پیش کر رہا ہے. اس لیے میں نے طے کیا کہ یہ جو سٹیزن شپ امینڈمنٹ بل ہے اس پہ بات کی جائے, کھل کے کی جائے, اور اس میں جو لوگ گالی دیں گے ان کو بھی ہم اپریشیٹ کریں گے, چونکہ گالی جو ہے نا وہ اکثر لوگ دل سے ہی دیتے ہیں. تعریف ممکن ہے کرنے والے دل سے تعریف نہ کر رہے ہوں, لیکن گالی جو ہے نا وہ دل سے ہی نکلتی ہے, اس لیے وہ زیادہ سچے لوگ ہوتے ہیں. ان کو بھی موقع دینا چاہیے اور ان کا بھی اس سپیس پہ جو ہے وہ حق بنتا ہے. تو جہاں تک اس بل کی بات ہے تو اس کے دو تین پہلو ہیں. ایک تو اس کا جو ہے وہ لیگل پہلو ہے, اور ایز اے لائر چونکہ میں پروفیشنلی ٹرینڈ ہوں ایز اے لائر, تو میں سب سے پہلے کسی چیز کے لیگل سینس کو ہی دیکھتا ہوں کہ کیا اس کے اندر لیگلی کوئی ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے اس پہ اعتراض اٹھایا جا سکتا ہے. حالانکہ لیگل فیلڈ کی فلاسفی یہ ہے کہ اس میں ہمیشہ ہر چیز پہ اعتراض اٹھایا جاتا ہے, اور اسی یہی وجہ ہے کہ ہمارے پاس جو بینچز ہوتے ہیں اس میں مور دین ون ججز اور لائرز جو ہوتے ہیں وہ کہیں ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ لیگل ایشوز پہ بھی کوئی ایک اوپینین ضروری نہیں کہ ہو اور وہی صحیح ہو. اس پہ جتنی ڈائیورسٹی ہوگی, ڈفرینٹ اوپینینز ہوں گی, اتنا زیادہ جو ہے وہ معاملہ کلیئر ہوتا ہے. جہاں تک اس پہلو کا تعلق ہے تو ظاہر ہے کہ اب یہ بل جو ہے وہ پاس ہونے کے پروسیس میں ہے, اور پاس اگر ہو گیا تو اس کو بھی کچھ لوگ کورٹ میں ایس بے سابق چیلنج کریں گے, جس میں ججز کو یہ ڈیسیجن کرنا پڑے گا کہ کیا یہ قانون جو ہے وہ انڈین کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے. اب جو لوگ یہ دلیل دے رہے ہیں کہ انڈیا کا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ چونکہ ایک سیکولر کانسٹیٹیوشن ہے, اس لیے یہ قانون جو بنایا گیا سٹیزن شپ جو امینڈمنٹ بل ہے, ایکٹ ہے, یہ جو ہے وہ ایٹ آڈز ود انڈین کانسٹیٹیوشن کے جو کے ساتھ ہے. تو اس کو میں نے جس نقطہ نظر سے دیکھا ہے, میری اپنی رائے یہ ہے کہ اگر یہ کیس کورٹ میں چلا جاتا ہے تو کورٹ اس کو جو ہے وہ ریجیکٹ نہیں کریں گے. اس کی دو وجوہات ہیں. ایک تو یہ ہے
कि जो इंडियन कोर्ट्स का अपना एक हिस्टोरिकल एक रुझान है, मैं ये उसकी रोशनी में कह रहा हूँ कि वो चीज़ों को किस तरीके से देखते हैं, पब्लिक इंटरेस्ट के क्वेश्चन को किस तरीके से देखते हैं, और जिन इश्यूज़ के साथ बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स इन्वॉल्व होती है वो उसको किस तरीके से देखते हैं। और उनका ज़्यादा ज़्यादा कोशिश ये होती है कि या वो पार्लियामेंट के जो फैसले हैं उनको रेक्टिफाई करें, या फिर अगर उनमें कोई ऐसी चीज़ है जिसमें बहुत ज़्यादा फ्लॉज हैं या कोई ऐसी बहुत ज़्यादा लूप होल्स हैं तो उसको वो उनको रिकमेंड करें कि वो उसको किस तरीके से वो करें। तो मैं समझता हूँ कि किसी भी डेमोक्रेसी में ऐसे ही होता है, एक वेल एस्टेब्लिश डेमोक्रेसी में जजेस जो हैं वो पार्लियामेंट को और पार्लियामेंटेरियंस को सुपरसीड करने की कोशिश नहीं करते जब तक के उसमें कोई ह्यूमन राइट्स का क्वेश्चन ना हो। कि अगर बाज़ औक़ात ये होता है कि ह्यूमन राइट्स का क्वेश्चन होता है जो बहुत सीरियस होता है किसी एक तबके के, किसी एक ग्रोह के, या किसी एक फ़िरके के, या किसी भी शख्स के कोई राइट्स जो हैं वो बाज़ औक़ात जो है वो मजरूह हो रहे होते हैं, तो उस पे फिर कोर्ट्स जो हैं एक डेमोक्रेसी में उनको स्टेप इन होना पड़ता है और उन राइट्स को वो करना पड़ता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये लॉ जो है वो डिस्क्रिमिनेटोरी है। इसके दो जवाब हैं, एक जवाब है नो, और ये बड़ा मुख्तसर जवाब है। और ये क्यों मैं इसको कहता हूँ कि नो, कि बिल्कुल इसी तरह मैंने कहा था कि पहले एक दो दफ़ा जो है कि मसलन रेसिज्म के सवाल पे या जेंडर के क्वेश्चन पे मैंने कहा था कि एक होता है रिवर्स डिस्क्रिमिनेशन, एक होती है डिस्क्रिमिनेशन जो आपको लगती है लेकिन लीगली पॉइंट ऑफ व्यू से वो नहीं होती। चूँकि इस बिल के अंदर कहीं पर यह नहीं लिखा हुआ कि मुसलमान जो हैं वो इंडिया की शहरियत जो है वो उनको अप्लाई करने का हक नहीं है, या कहीं पे कोई मुसलमान जो है वो डिस्क्रिमिनेट हो रहा है, ख्वाब पाकिस्तान में, बांग्लादेश में या बर्मा में, तो वो इंडिया की में जाके पनाह नहीं मांग सकता या वहाँ पे शहरियत की दरख्वास्त नहीं दे सकता। इसका बिल्कुल सीधा साधा जो है वो मतलब क्या है कि इंडिया के अंदर जो सिटीज़नशिप कानून है 1955 वो ऑलरेडी बाय डिफ़ॉल्ट पूरी दुनिया के लोगों को, जिसमें के इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफ़गानिस्तान के लोग भी शामिल हैं, उनको ये हक देता है कि अगर उनको अपनी अपनी कंट्री में कोई फियर ऑफ प्रोसिक्यूशन है तो वो इंडिया में जाके तो दरख्वास्त दे सकते हैं पनाह की। ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। अब ये जो सेंटेंस है वहाँ पे आइन के अंदर उसको इन्होंने नहीं छेड़ा, वो अगर उसको बदलते और कहते कि नहीं जी सब लोगों को ये हक है कि अगर उनको अपने मुल्क के अंदर फियर ऑफ प्रोसिक्यूशन हो तो वो इंडिया में आके तो अजाइलम अप्लाई कर सकते हैं विद द एक्सेप्शन ऑफ मुस्लिम, अगर वो उसको चेंज करके ऐसे करते तो फिर जजेस या कोर्ट्स ये कह सकते थे कि ये कानून जो है डिस्क्रिमिनेटोरी है और इन्होंने चूँकि एक मज़हब को इससे निकाल दिया इसलिए ये जो है कानून वैलिड नहीं है। लेकिन ये जो वर्डिंग अगर आप पढ़ें इसकी जो सिटीज़नशिप बिल है तो उसका सादी ज़बान में मतलब जो है कानून के वो हेरफेर से निकल के तो सादी ज़बान में मतलब ये है कि जो सिख हैं या बुद्धिस्ट हैं या जैन हैं या क्रिश्चियन हैं जो बांग्लादेश में, अफ़गानिस्तान में या पाकिस्तान में आबाद हैं और उनके ख़िलाफ़ जो है वहाँ पे अगर कोई डिस्क्रिमिनेशन हो रही है या वो ख़तरे में हैं या प्रोसिक्यूट हो रहे हैं तो उनको हक पहुँचता है कि वो आकर इंडिया में जो है वो अप्लाई करें और हम उनको यहाँ पे अजाइलम देंगे। बिल्कुल सादा ज़बान में इसका मतलब ये हो गया। अब इसके आगे दो तर्जमे निकाले जा सकते हैं और आप तीसरा भी निकाल सकते हैं जिसकी तरफ मैं आऊँगा। दो ये हैं कि एक ये एक हिस्टोरिकल कदम है कि एक मुल्क ने अपने नेबरहुड के अंदर एक ख़ास किस्म की माइनॉरिटीज़ के साथ जो बदसलूकी हो रही है, जो जुल्म हो रहा है, जो नाइंसाफ़ी हो रही है, जो डिस्क्रिमिनेशन हो रही है, उसको ऑफिशियली अपने कॉन्स्टिट्यूशन में एक्नॉलेज किया कि दिस इज़ द फैक्ट और उसकी रेमेडी भी पेश की कि वो वापस आके इंडिया के अंदर आ जाएँ तो हम उनको प्रोटेक्शन देंगे। अब इस हद तक ये बहुत बड़ा हिस्टोरिकल कदम है और इसके अंदर किसी एक मज़हब का दखल भी नहीं है। चूँकि जो लोग ये ब्लेम दे रहे हैं कि ये चूँकि हिंदुइज़्म और हिंदू फंडामेंटलिज़्म की जो है वो अप्रोच है या उनकी डिमांड है, तो
तो उसमें वो तब होता सिर्फ हिंदुइज्म का कि अगर आप इसमें से बाकी जो मज़ाहब आपने सारे डाले हैं विद द एक्सेप्शन ऑफ इस्लाम उसको जो है उन्होंने एक्नॉलेज किया है। अब इस्लाम उन्होंने क्यों नहीं डाला, इसका सादा मतलब ये है कि उन्होंने एक कम्युनिटी को जो रिलीजियस बेसिस पे ऐसे ममालक के ज़रिए डिस्क्रिमिनेट नेट हो रही है या उनके साथ गलत सलूक किया जा रहा है जिनका सरकारी मज़हब इस्लाम है। ये बात जो है वो पाकिस्तान बांग्लादेश आल दो के बांग्लादेश टू सम एक्सटेंट जो है लीनिंग टूवर्ड द सेकुलरिज्म, लेकिन वहाँ भी ज़ाहिर है जो है हिंदू या दूसरी जो मिनारिटीज़ हैं उनके साथ जो है वो यही सलूक हो रहा है। तो अब इस हिसाब से ये बात ऐसे ही है जैसे पाकिस्तान एक कानून बनाए कि जी बर्मा में या बांग्लादेश में जो मुसलमान एक्ली बांग्लादेश तो इस्लामी मुल्क हो गया लेकिन जो अक्सरियती मुल्क हैं उसके अंदर जो मुसलमान अकलीतों के साथ जुल्म हो रहा है या ज़्यादती हो रही है उनके लिए हमारे दरवाज़े खुले हैं, तो कोई इसका ये तर्जमा नहीं कर सकता कि जी ये लॉ जो है एंटी हिंदू है, चूँकि इसमें पाकिस्तान ने हिंदू का कोई ज़िक्र नहीं किया या ये नहीं कहा कि हिंदू जो हैं वो उनका अपने मुल्क में क्या पोजीशन है या उनको क्या होना चाहिए। उन्होंने तो अपनी एफिलिएशन के हवाले से जो अपनी कम्युनिटी है उसका एक हिस्टोरिकल ट्रैक रिकॉर्ड जो है वो सामने रख के तो एक डिसीजन किया, इसलिए इसमें लीगली कोई फ्लॉ नहीं है। और ये लॉ मेकर्स जो हैं या उनके स्पोक पर्सन जो हैं उन्होंने भी करीब करीब इसकी यही तशरीह की है कि हमारा मकसद जो है वो किसी को डिस्क्रिमिनेट करना नहीं है बल्कि जो ऑलरेडी डिस्क्रिमिनेटेड हैं और जिनके साथ उनके मुल्कों में गलत सलूक हो रहा है हमारा मकसद जो है उनके लिए इंसाफ के दरवाज़े खोलना है और उनको प्रोटेक्शन देना है। अब ये इसका एक पहलू ये हो गया। अब इसका जो सियासी लोग हैं जो सियासी नुक्ता नज़र से जो मतलब निकाल रहे हैं वो ये है कि जी ये बीजेपी की एक प्लानिंग है जिसका बुनियादी तौर पे मकसद ये है कि हिंदू जो भारत को एक हिंदू रियासत बनाया जाए और उसमें हिंदुओं के लिए जो प्रिविलेजेस हैं उनको बढ़ाया जाए और मुसलमानों को तंग करके या उनका प्रिविलेजेस या उनको जो मराहत हासिल हैं वो ख़त्म करके तो वहाँ पे एक रिलीजन पे मबनी निज़ाम जो है वो कायम किया जाए। अब इस हवाले से बहुत बहस होती रही है और हो भी सकती है, भारत के अंदर इस तरह के लोगों की कोई कमी नहीं है जो इस तरह के ख्वाब देखते हैं, उनका आइन और मंशूर भी ऐसा है और वो इस तरह के इकदाम करते रहते हैं, लेकिन हर अमल जो होता है उसका अपना एक पस मंज़र और पेश मंज़र होता है जिससे उसको काट के नहीं पेश किया जा सकता। अब इस बिल के अंदर चूँकि ये एक बहुत ही टारगेटेड किस्म का इनकी ऑफ़र है एक ऐसी कम्युनिटी के लिए जिसको खुद जिन मुल्कों में वो आबाद हैं वो तस्लीम करते हैं कि उनके साथ अच्छा सलूक नहीं हो रहा। मैं आपको इसकी मिसाल देता हूँ पाकिस्तान। पाकिस्तान में आज तक कोई एक हुक्मरान भी ऐसा नहीं है जिसने खुद ब नफ्स नफीस इस बात को तस्लीम ना किया हो कि पाकिस्तान में अकलीतों के साथ जो सलूक होता है वो गलत होता है और हमें उनकी मदद करनी चाहिए या उसकी बेहतरी के लिए कानून बनाना चाहिए या उनकी मजम्मत करनी चाहिए। ये सारी आप अगर हिस्टोरिकल जाके देखें तो एक डिस्कशन होती रही है, लेकिन ये डिस्कशन सिर्फ डिस्कशन ही रही है, प्रैक्टिकली उनके साथ जो सलूक हो रहा था होता रहा है हिस्टोरिकली वो कभी भी उसमें कोई तब्दीली नहीं आई। फॉर एग्ज़ाम्पल जब पाकिस्तान बना तो एक अंदाज़े के मुताबिक 24 से 28% लोग जो हैं वो अकलीतें थी जिसमें बांग्लादेश जिसमें एक बड़ी तादाद में हिंदू आबाद थे और पाकिस्तान जो है वो शामिल था। आज वहाँ पे सिचुएशन ये है कि 1 से 2% लोग रह गए। अब ये लोग जो 1 से 2% रह गए उनको और 25% या 28% के दरमियान आप अगर ख़ुद ही बग़ैर किसी उसके एक तरह का तकाबली जायज़ा ले कर देखें तो ये बात वाज़े हो जाती है कि इतनी बड़ी तादाद में उन्होंने जो मुल्क छोड़ा और हिंदुस्तान में चले गए उसकी कोई वजह होगी। बेसिकली हिंदुस्तान और पाकिस्तान जो है एक ही ज़मीन के टुकड़े पे मर्ज हुए और दोनों का जो क्लाइमेट है हालात ज़िंदगी हैं सोशो इकोनॉमिक फॉर्मेशन है उसमें कोई बड़ा फ़र्क नहीं, तो उसमें अगर डिस्क्रिमिनेशन का या इम्तियाजी सलूक का फैक्टर ना हो तो किसी को ज़रूरत नहीं है कि वो एक मुल्क छोड़ के दूसरे मुल्क में जाए।
چونکہ اس کو کوئی بہت بڑا فرق وہاں پہ نظر نہیں آئے گا. لیکن یہ لوگ جو یہ چھوڑ کے گئے, ان میں سے ایک بڑی تعداد جو ہے وہ وہاں پہ بہت بے حال کیمپوں میں اور ایسی مزریبل جو ہے وہ وے آف لائف کا شکار ہوئے, ان کے سٹیٹس کا ایشو ہوا, ان کی سٹیزن شپ کے مسئلے ہوئے, ان کے کاغذات کے مسئلے ہوئے, یہ ساری چیزیں ہوئی. تو اس حوالے سے میں اس مسئلے کو اس نقطہ نظر سے دیکھتا ہوں, ایک ہیومینیٹیرین نقطہ نظر سے, کہ ہیومینیٹیرین نقطہ نظر سے میں محض اس لیے اس کی مخالفت نہیں کر سکتا کہ ان مائی ویل کنسیڈرڈ اوپینین پاکستان, بنگلہ دیش اور اس طرح کے ملکوں میں جو ریلیجس مائنارٹیز ہیں, اسپیسیفکلی ہندو اور کرسچن ہیں, وہ جو ہے ان کے ساتھ واقعہ جو سلوک کیا جاتا ہے وہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق نہیں ہے, وہ جو ہے وہ بین الاقوامی اسٹینڈرڈ کے مطابق نہیں ہے, وہ یہاں تک کہ انسانیت اور اخلاقیات کا جو بنیادی اور بیسک معیار ہے اس کے مطابق بھی نہیں ہے. تو اس کو سامنے رکھ کے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو موو ہے اس حد تک یہ ہیومینیٹیرین ہے. اب اس سوال کا دوسرا کوسچن جو ہے, دوسرا پارٹ شروع ہوتا ہے کہ اگر یہ ہیومینیٹیرین ہے اور اس میں اتنی انسانی ہمدردی ہے, جیسا کہ بی جے پی کے بعض لیڈروں نے یہ کہا بھی کہ 1947 میں جب یہ تقسیم ہوئی تھی تو اس وقت کے حالات میں ان لوگوں کو پراپر موقع یا انفارمیشن نہیں دی گئی, اس لیے یہ وہاں پہ ایسی جگہوں پہ رہ گئے پاکستان یا بنگلہ دیش میں, جہاں بعد میں ان کو سخت قسم کی مشکلات اور بدقسمتی کا سامنا کرنا پڑا, اور اب ہم ان کو موقع دے رہے ہیں کہ وہ اس کو ریکٹیفائی کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی طرف سے جو ایکسپلینیشن ہے اس کو آپ اگر جا کے مسلمان کے ساتھ جوڑیں گے, اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہتے کہ ہم پاکستان اور بنگلہ دیش میں جو مسلمان پراسیکیوٹ ہو رہے ہیں ان کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ وہ بھی انڈیا میں آ جائیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ غلط ہوتا. وہ کیوں غلط ہوتا؟ اس کی دو وجوہات ہیں. ایک وجہ اس کی یہ ہے کہ پاکستان اور بنگلہ دیش میں جو ریلیجس مائنارٹیز بینگ مسلم پراسیکیوٹ ہوتی ہیں وہ عام پاکستانی سے بھی بڑے پاکستان پرست ہیں, وہ انڈیا کے اتنے ہی دشمن ہیں جتنے پاکستان کا کوئی مسلم میجارٹی والا یا کسی بھی فرقے کا کوئی بندہ ہوگا. تو اس لیے ہندوستان کے ساتھ نہ وہ اس طرح کی پروٹیکشن کا کوئی تقاضا کرتے ہیں, توقع رکھتے ہیں, اور نہ ان کے لیے اس طرح کی کوئی پروٹیکشن جو ہے اس بنیاد پہ بن سکتی ہے, چونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے اندر فار ایگزامپل جو امینڈمنٹس ہیں جن کی روشنی میں وہ احمدیوں کے ساتھ جو ہے ایک الگ سلوک کیا جاتا ہے, یا پریکٹیکلی جس طرح اہل تشیع کے ساتھ جو سلوک کیا جاتا ہے, اس کو پھر ایک پاکستان کے اندرونی معاملات میں انٹرفیئرنس قرار دی جائے گی. پھر یہ ویسی بات سمجھی جائے گی جیسے کہ کولڈ وار کے دوران ویسٹ اور ایسٹ کے درمیان, اور جس طرح سوویت یونین کے لوگوں کو جو ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ یا یورپ میں پناہ دی جاتی تھی, چونکہ ان کے خیال میں سوویت یونین کے اندر انسانی حقوق اور شہری آزادیوں پر پابندی تھی, لوگوں کو جمہوری حقوق حاصل نہیں تھے تو اس لیے ان کو وہ پناہ دی جاتی. تو یہ پھر ایک طرح کی جو آلریڈی ایک سچویشن انڈیا اور پاکستان کے درمیان چل رہی ہے اس کو مزید جو ہے وہ ہوا دینے والی بات ہے. رہا سوال یہ کہ کیا ہندوستان, پاکستان اور بنگلہ دیش میں جو احمدی ہیں یا اہل تشیع ہیں ان کو پروٹیکشن کی ضرورت ہے یا نہیں؟ تو میرا جواب ہے کہ یس, ان کو پروٹیکشن کی ضرورت ہے. لیکن یہ دونوں ملک جو کہ اس بات کے دعوے دار ہیں کہ وہ اسلامی ملک ہیں, اسلام ان کا دین ہے اور یہ ان کا ضابطۂ حیات ہے, اور اسلام کے اندر لکھا ہوا ہے, اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بار بار واضح کی ہے کہ ملک کے اندر جو ہے آپ کسی بھی سٹیزن کو اس کے عقیدے کی بنیاد پہ یا اس کے فرقے کی بنیاد پہ یا محض اس بنیاد پہ کہ وہ آپ سے مختلف سوچتا ہے اس کے ساتھ اس طرح کا جو امتیازی سلوک ہے, ڈسکریمنیٹوری پریکٹسز ہیں, یہ جائز نہیں ہیں. اور جب حکمران طبقات آئے دن, بلکہ دن میں دو تین دفعہ یہ ان حدیثوں کے حوالے دیتے ہیں, ریاست مدینہ کے حوالے دیتے ہیں, اور پھر یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم اس میں ایک لیڈنگ اتھارٹی ہیں اور لیڈنگ فورس ہیں, اور ہم نے سب سے پہلے جو ہے وہ اقلیتوں کو حقوق دیے یا سب سے پہلے ان کو وہ کیا, تو پھر خود اپنی ایک مذہبی اقلیت یا ایک مذہبی جو ہے وہ فرقہ اس کو اس نیچ پہ وہ نہیں لے جا سکتے کہ جس کی وجہ سے ان کو ملک چھوڑنا پڑے.
अब इसका ये दूसरा पहलू है जो बड़ा इम्पॉर्टेंट है मेरे नज़दीक, के इसको इस नज़र से देखना चाहिए। इसलिए अगर इंडिया ये कानून बनाता कि हम जो है वो एक्ट 1955 के तहत जो दीगर मज़ाहिब के लोग हैं या मुसलमान लोग हैं उनके इस हक़ को हम ख़त्म करते हैं, तो फिर जो है ये डिस्क्रिमिनेटोरी होता अगेंस्ट वन रिलीजन। लेकिन वन रिलीजन को इसमें इंक्लूड ना करना जो है ये किसी के ख़िलाफ़ डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, ये किसी एक फ़िरके को या तबके को या मज़हब को कोई हक एक हक़ देने का मतलब ये नहीं होता कि दूसरे की आपने हक़ की जो है वो ख़िलाफ़ वर्जी की है या कोई ऐसी चीज़ की है। ये है इसके दो। तीसरा पहलू इसका जो है वो जुड़ा हुआ है पॉलिटिक्स के साथ, और आप देख सकते हैं कि हिंदुस्तान की मुख्तलिफ़ रियासतों में मसलन आसाम है, मगरबी बंगाल है, मिज़ोराम है, ये जितनी नॉर्थ ईस्ट की बहुत सारी रियासतें हैं, इनके अंदर एक अरसे से ये हिस्टोरिकली ये मसला चलता आ रहा है। आपको याद होगा कि जब पहले 1971 के हवाले से जो कानून इन्होंने बनाया था कि जो बंगाली जो है 1971 के बांग्लादेश बनने के बाद के आए हैं उनको एक डिफरेंट तरीके से वो सिटीज़नशिप और नेशनल रजिस्ट्रेशन में, और जो उससे पहले आए हैं उनको एक डिफरेंट क्राइटेरिया के तहत देखते हैं। अब जब हाल ही में वहाँ पे इसी तरह जो है वो कुछ मुसलमान जिनको रजिस्ट्रेशन देने से इनकार कर दिया गया का वाकया हुआ, जिसमें ये क्लेम किया गया कि मिलियन की तादाद में मुसलमान ऐसे हैं जो मैं इसलिए रजिस्टर नहीं हो सकते कि वो मुसलमान हैं, और ये बाकायदा एक मुहिम है जिसके तहत इंडिया में मुसलमानों की तादाद कम करना या उनको डिस्क्रिमिनेट करना। अब इसी ला को वो बुनियाद बना के कहते हैं कि चूँकि वहाँ ये नहीं लिखा गया कि जो मुसलमान यहाँ पे हैं उनको भी ये हक हासिल है कि वो अपनी प्रोटेक्शन मांग सकते हैं, इसलिए अब उन लोगों को अरेस्ट किया जाएगा या उनको कैंपों में रखा जाएगा या उनको डिपोर्ट किया जाएगा, जो दरअसल इस बिल का अहम मकसद है। अब देखना ये है कि ये बिल क्या अचानक बीजेपी ने रातों रात आके इम्पोज कर दिया। हम देखते हैं कि इंतखाबात के दौरान बीजेपी के मंशूर के जो अहम तीन नकात थे उनमें से एक था 370 और 35A जो कश्मीर स्पेसिफिक था और उसको ख़त्म करने के का उन्होंने वादा किया अपनी तहरीरों में, अपनी तकरीरों में और अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान, और फिर हमने देखा कि उन्होंने उस वादे पे पूरे तरीके से अमल किया, ख्वाह हम उसे पसंद करें या ना करें या हम उसके मुखालिफ ही क्यों ना हों, लेकिन हमारी आंखों के सामने उन्होंने अपने मंशूर की उस शीख पे अमल किया, और अब जो है वो उसके मंशूर के फर्दर जो उसकी शीखें हैं उस पे अमल कर रहे हैं। मसलन ये है कि अब वहाँ पे ज़मीनों का कश्मीर के अंदर जो है उन्होंने सिलसिला शुरू किया है कि कौन कौन सी ज़मीनें अलाट हो सकती हैं, कौन कौन सी ज़मीनें जो है मल्टी नेशनल कॉरपोरेशन को दी जा सकती हैं, कौन कौन सी ज़मीनें जो है वो दूसरे इन्वेस्टर्स को दी जा सकती हैं ताकि वो एक कारोबार का आगाज़ करें। इसके अलावा उन्होंने आज का जो एक नया आया है कानून डोमिसाइल पे, उन्होंने बात की है कि डोमिसाइल के लिए आपको 31 अक्टूबर 2019 के बाद कश्मीर के अंदर जो है वो आप रहेंगे कम से कम 10 साल तक, 5 से 10 साल तक, तो आप जो है वो डोमिसाइल की उस बनेंगे। इस कानून में कोई नई बात नहीं है, ये पहले महाराजा के दौर में या उसके बाद में भी इस तरह की लिमिट रखी जाती रही कि डोमिसाइल हर बंदे को ओपनली नहीं दिया जा सकता, बल्कि इसके लिए एक क्राइटेरिया होगा कि कोई आदमी यहाँ पे कितने अरसे से आबाद है उसका टोटल अरसा देख के तो फिर उस पर किया जाएगा। अब इस कानून की वजह से जो उन्होंने डोमिसाइल का दिया है, ये ख़दशा जो लोगों में था कि यहाँ पे बहुत बड़ी तादाद में बाहर से लोग आके डोमिसाइल ले लेंगे, और जब वो डोमिसाइल ले लेंगे तो फिर वो हमारी ज़मीनें, हमारी मुलाजमतें, हमारे ये जो है अपॉर्चुनिटीज़ बिजनेसेस इस पे छा जाएंगे। तो इससे ये लगता है कि बीजेपी अब अपने जो है वो मंशूर के दूसरे हिस्से की तरफ उसी तरीके से जा रही है। अब इसी तरह बिल्कुल इसी तरह ये जो उनका मंशूर था इंतखाबी मंशूर, उसमें उन्होंने ये ऐलान कर दिया था कि हम सिटीज़नशिप के कानून के हवाले से इसमें तब्दीली करेंगे, उस पर डिस्कशन हुई, एंड अनफॉर्चुनेटली उस वक्त इलेक्शन के दौरान जो मुखालफिन थे या जो दूसरी अपोजिशन की पार्टियां थी उन्होंने इस इशू पर उस तरह तवज्जो नहीं दी जिस तरह दी जानी चाहिए थी। चूँकि डेमोक्रेसीज़ में होता यह है कि जब एक पार्टी जो है एक मंशूर लेके आती है
और अगर आप ये समझते हैं कि वो मंशूर उस मुल्क की बुनियादों के ख़िलाफ़ है, उस मुल्क के कॉन्स्टिट्यूशन के ख़िलाफ़ है, उस मुल्क की रवायात के ख़िलाफ़ है, तो वो फिर डेमोक्रेसी का मकसद ही यही होता है कि आप उसको पूरी कुव्वत से लेके अवाम में जाएं और अवाम को ये बावर कराएं कि ये जो मंशूर है ये ख़तरनाक है, ये इस मुल्क की जो है वो सालमियत के ख़िलाफ़ है या इस मुल्क की वेरी एग्जिस्टेंस और इसकी रीज़न जो है मुल्क की मौजूदगी की उसी के ख़िलाफ़ है, लिहाजा इसको जो है वो वोट ना दिया जाए। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। उस वक्त जो अपोजिशन जो इस वक्त बहुत बड़े बड़े दावे कर रही है, उन्होंने बहुत छोटे छोटे इशू उठाए हुए थे। बल्कि मुझे बड़े सदमे से ये कहना पड़ता है कि जो अपोजिशन जिसको इसमें हर बात में डिस्क्रिमिनेशन और सेकुलरिज्म के लिए ख़तरा लग रहा है, वो मजहबी बनने की दौड़ में और मजहबी लोगों की खुशनौदी हासिल करने की दौड़ में बीजेपी के लीडरों से भी कहीं आगे निकल गए थे। उन्होंने मंदिरों के दौरे करने शुरू कर दिए थे, वहाँ जाके वो चढ़ावे चढ़ाने शुरू कर दिए थे, सजदे करने शुरू कर दिए थे और ये साबित करना शुरू कर दिया था कि उनसे बड़ा मजहबी तो हिंदू नेशनलिस्ट भी नहीं हो सकता। तो अब वो फिर दोबारा एक नया रूप लेके सामने आ रहे हैं कि नहीं जी, हम तो बड़े सेकुलर हैं और इस मुल्क में सेकुलर जो है उसको बहुत बड़ा ख़तरा दरपेश है। अब ये बात बहुत हद तक सही है, और ये बात सिर्फ इंडिया की हद तक सही नहीं है, बल्कि ये बात पूरी दुनिया में आप देख सकते हैं कि एक राइट विंग जो है एक नज़रिया वो बड़ी हद तक जो है वो अवाम में पॉपुलर हो रहा है। उसकी बुनियाद बहुत सारी चीज़ों पे है, उसकी बुनियाद मजहबी मुनाफरत है, उसकी बुनियाद इलाकाई मुनाफरत है, न्यू नेशनलिज़म का एक तसव्वुर जो है, इस तरह की बहुत सारी जो चीज़ें हैं उनको सामने रख के तो पूरी दुनिया में इस तरह के नेशनलिज्म की बुनियाद पे लोग अपनी पॉपुलैरिटी में इजाफा कर रहे हैं। और जाहिर है कि भारत जो है उसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है। इस वक्त जो लोग इकदार में हैं वहाँ पे वो अपने आप को काम परस्त समझते हैं, और वो समझते हैं कि काम परस्त जो है अगर पूरी दुनिया में लोगों को काम परस्त होने का हक हासिल है और उनकी अपनी पहचान और उनका अपना मज़हब अगर कोई चीज़ है, तो हम जो है वो एक अरब से ज़्यादा लोग जो हैं हमें इसका हक क्यों नहीं। और अगर इंसाफ से देखा जाए तो डेफिनेटली इस कायनात में पैदा होने वाले हर शख्स को, हर समाजी और सियासी ग्रोह को और हर नेशनल और एथनिक ग्रुप को ये हक हासिल है कि वो अपनी तारीखी रवायात, अपना मज़हब, अपनी जो है उसकी ख्यालात हैं उनको वो महफूज करने के लिए या उस हवाले से अपनी पहचान बनाने का हक रखता है। लेकिन ये हक तभी बनता है कि जब आप सबको इसका हक देंगे। मसलन हिंदुस्तान के अंदर कोई एक मज़हब नहीं है, सिर्फ हिंदू नहीं है, और जैसा कि उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इसको रिकग्नाइज़ किया कि जब उन्होंने जैन, बुद्धिस्ट और सिख और क्रिश्चियंस को भी इक्वल फुटिंग पे ये ऑफ़र की कि आप अगर डिस्क्रिमिनेशन का शिकार हैं तो आप भारत में आएं तो हम आपको प्रोटेक्ट करेंगे, तो इसका मतलब ये है कि ऑफिशियली उन्होंने रिकग्नाइज़ किया कि दूसरे मज़ाहिब भी हैं और उनका एहतराम भी किया जाना चाहिए। तो जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, हर कानून में कोई ना कोई फ्लॉ होता है, कोई कानून जो है वो मुकम्मल नहीं होता। हर कानून में उसके हक़ और उसकी मुखालफत में दलाइल ढूँढे जा सकते हैं, और इसी तरह सियासत के अंदर जहाँ तक ये बात है तो उन्होंने जो कानून की ड्राफ्टिंग की है ये बड़ी स्मार्टली की है, इसके अंदर कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। लेकिन जहाँ तक इसके पॉलिटिकल फॉल आउट का ताल्लुक है तो डेफिनेटली ये डिपेंड करेगा कि हिंदुस्तान के लोगों के अंदर कितना शौर है कि वो इसको किस तरीके से, जो पॉलिटिकल माइलेज के लिए जो लोग इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, ख्वाह वो उन लोगों को इसकी सपोर्ट करें जो सेकुलरिज्म की बुनियाद पर इसको अपोज़ कर रहे हैं, या उन लोगों के सपोर्ट करें जो हिंदुइज़्म की बुनियाद पे इस पे बगलें बजा रहे हैं। ये डिपेंड करेगा अवाम के शऊर पे, वहाँ के मीडिया पे और आने वाली सियासत पे। तो मैं इसी पे आज का ये प्रोग्राम ख़त्म करता हूँ, आपसे फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।